नमस्कार दोस्तों, टेक विद अमन में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे गैस लाइटर के बारे में। तो दोस्तों, हमारे पास है एक ख़राब लाइटर। देखिए दोस्तों, यह लाइटर ख़राब है। अब इसे हम खोलकर रिपेयर करते हैं। दोस्तों, इसके अंदर के सभी सामान को बाहर निकालते हैं। ये है लाइटर का मेन पार्ट जो आग के चिंगारी निकालता है। इसको यहाँ से घुमाकर खोलते हैं। इसके अंदर के सभी पार्टों को बाहर निकालेंगे। इस पार्ट के नीचे सबसे ज़रूरी पार्ट है जिसको हमें बाहर निकालना है। इस पार्ट पर कार्बन या जंग आने के कारण ये खराब होता है। इसे हम रेगमाल से अच्छी तरह से साफ कर लेते हैं। साथ में सभी पार्ट को साफ कर लेते हैं। अब दोस्तों, इसके सभी पार्ट वापस ऐसे ही लगा देते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अब दोस्तों, इसे हम चेक करते हैं। देखिए दोस्तों, यह सही हो गया है। तो दोस्तों, हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।